हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ब्लूटूथ मॉड्यूल के बारे में। अक्सर लोग इस मॉड्यूल का यूज़ करते हैं और उनको इस मॉड्यूल से साउंड, हमिंग या नॉइज़ प्रॉब्लम आती है। ये प्रॉब्लम क्यों आती है और इसका क्या सोल्यूशन है, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल से बताऊंगी। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल, नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं आपको ये बता दूं कि ये मॉड्यूल DC 5 वोल्ट्स पर ऑपरेट होता है। अगर आप इस मॉड्यूल को DC 5 वोल्ट से ज़्यादा DC इनपुट देंगे तो ये मॉड्यूल साउंड भी प्रॉपर नहीं देगा और इस मॉड्यूल के ख़राब होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। और अगर आप इसे 3.7 वोल्ट्स पर ऑपरेट करते हैं तो भी इसमें साउंड प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आई सजेस्ट कि आप इस मॉड्यूल को मैक्सिमम DC 5 वोल्ट्स इनपुट दें। DC 5 वोल्ट से ज़्यादा इनपुट भी नहीं देनी और 4.5 वोल्ट से कम इनपुट पर भी इस मॉड्यूल को ऑपरेट न करें। नंबर 2, आई सजेस्ट कि आप इस मॉड्यूल के साथ एक स्मॉल एंटीना ज़रूर यूज़ करें ताकि ये ऑडियो सिग्नल्स को अच्छी तरह रिसीव कर सके और इस रिसीवर की रेंज भी इंक्रीज हो सके। नंबर 3, इस मॉड्यूल की DC इनपुट पर आप 35 वोल्ट 6800 UF का कैपेसिटर ज़रूर यूज़ करें ताकि आपको इस मॉड्यूल से मैक्सिमम रिस्पॉन्स मिले। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।